हेलो गाइस। तो घर बैठे बैठे बहुत बोर हो रहा था, तो मैंने सोचा अंदर चलो बाहर निकलते हैं करके। और हमारे घर के आसपास ही ये जगह है, बहुत सुंदर है। और जाते जाते हमें ये पेड़ दिखाई दिया, और अब आपको दिखाती हूँ। बहुत मस्त जगह है। ये देखिए, ये देखिए छोटा सा मिनी एक रूम बनाया जैसा नेचर ने बनाया जैसा ये है, पेड़ का ही ये ऐसा कितना सुंदर बनाया गया है। इधर आप अगर ये समर का सीजन है, आराम से इधर आराम करने के लिए भी आप रुक सकते हैं। इतना सुंदर जगह है। धूप है, बारिश है, ठंड है, कभी भी आप इधर आके बैठ सकते हैं। धूप से तो आप बचेंगे ही, बारिश से भी आराम से बच सकते हैं। कितना सुंदर जगह आप देख सकते हैं। बहुत से लोग यहाँ के आस पड़ोस के लोग इधर आते होंगे, बैठते भी होंगे। कोई कोई लोग दारू भी पीते होंगे इधर बैठ के, पता नहीं। लेकिन जगह कितनी सुंदर है वो